अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आई होप यू आर डूइंग वेल। तो दोस्तों, आज फिर एक नई वीडियो के साथ एक अमेजिंग सा रिव्यू लेकर आए हैं। तो दोस्तों, वीडियो की तरफ जाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जल्दी से हमारे चैनल एस रिव्यूज़ को कर दें सब्सक्राइब, और साथ ही साथ जल्दी से बेल के आइकन पर भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप सभी तक ज़रूर पहुंच सकें। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, आज का रिव्यू होने जा रहा है एक कीबोर्ड के ऊपर। तो दोस्तों, आप सभी को कीबोर्ड दिखाता चलूं। तो ये देख सकते हैं कीबोर्ड। तो ये दोस्तों, मैंने अभी पिछले दिनों में ही ऑर्डर करवाया है। ये आप देख सकते हैं, ब्रांड न्यू कीबोर्ड था मेरे पास और ये मैंने ऑर्डर करवाया है। ये आप देख सकते हैं। हाँ, तो दोस्तों, वीडियो की तरफ चलें। तो दोस्तों, इस कीबोर्ड का मॉडल नंबर और जो नेम है वो है GK100। तो दोस्तों, आप सभी को पता चल ही गया होगा कि मैं किस कीबोर्ड की बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों, ये कंपनी बहुत ही इन है मार्केट में। GK100 आप सर्च कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, आप कहीं भी देख सकते हैं। तो आप सभी को पता चल ही गया होगा इसकी क्वालिटी वाइज और वैसे भी। तो दोस्तों, इसके गेमिंग मैकेनिकल बैकलाइट कीबोर्ड, मतलब कि दोस्तों उसने इसमें बताया है कि ये गेमिंग कीबोर्ड है, एक किस्म का गेमिंग भी कीबोर्ड है। और दूसरी अमेजिंग इसमें जो बात है वो बहुत ही मज़ेदार है, आप सभी हैरान हो जाएंगे। तो दोस्तों, इसके अंदर लाइट्स भी दी गई हैं कीबोर्ड के अंदर। ये आप देख सकते हैं, सेम ऐसा कीबोर्ड। इस टाइम तो मैंने सिस्टम पे कनेक्ट किया हुआ है कीबोर्ड। ये बॉक्स है, ये आपको इसलिए मैंने कहा आपके साथ रिव्यू शेयर करता चलूँ। तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं, ये लाइटिंग कीबोर्ड है। तो दोस्तों, इसके अंदर डिफरेंट लाइट्स दी गई हैं कीबोर्ड के अंदर, सच हैज़ ग्रीन, रेड एंड पर्पल एंड वाइट एक्सेट्रा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। कलर लाइट्स गेमिंग कीबोर्ड, जो ये आप देख सकते हैं गेमिंग कीबोर्ड है। ये आप देख सकते हैं ये पीछे। तो इसकी बैकग्राउंड से बताता चलूँ, इस कीबोर्ड के साथ सबसे मज़े का अमेजिंग बात ये है कि इस कीबोर्ड के साथ एक माउस भी दिया गया है। ये आप देख सकते हैं, इसके साथ माउस बना हुआ है। ये आप देख सकते हैं, इसके बैकग्राउंड पर भी, बैक एंड पर भी माउस की पिक्चर बनी हुई है। और दोस्तों, इसका जो माउस है, ABS वालों का केबल लेंथ है उसकी 1.5 मीटर है इसकी केबल लेंथ, जो माउस की केबल की बात की जा रही है यहाँ पर। और दोस्तों, RGB लाइटिंग के साथ इसका माउस भी RGB लाइटिंग के साथ ही है। तो दोस्तों, ये मज़ेदार बात है कि जो इतने में कीबोर्ड की कॉस्ट आती है, तो उसी के साथ ही एक माउस भी आपको फ्री इसके बॉक्स के अंदर ही आपको मिल जाएगा, तो अगर आप ऑर्डर करवाएंगे। तो दोस्तों, इसके पीछे विद कलरफुल लाइट्स यूजिंग द कीबोर्ड डिज़ाइन ट्राई कलर बैकग्राउंड इफेक्ट फैशन कूल इन यूज़ कैन लेट्स योर डाउन। तो दोस्तों, इसके पीछे सारी इसकी डिटेल वगैरह लिखी गई है। तो दोस्तों, अब इसकी कॉस्ट की बात की कर ली जाए, तो दोस्तों इसकी कॉस्ट आई थी मुझे, आई थिंक 2000 इसकी कॉस्ट आई थी मुझे। तो ये मैंने ऑर्डर नहीं करवाया था, ये मैंने शॉप से जाकर परचेज़ किया था। वो आपकी मर्ज़ी है कि एज यू विश, आप जैसा चाहें ऑर्डर करवा लें या आप शॉप से जाकर परचेज़ कर लें। तो दोस्तों, यही थी आज की वीडियो। जल्दी से हमारे चैनल एस गेमिंग को कर दें सब्सक्राइब, और इजाज़त दीजिए अपने भाई एस रिव्यूज़ को। अल्लाह हाफिज़।